दोस्तों कबूतर जो गोलैंड के छत पे अभी आया हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये मैं दाना लेके आ गया हूँ। और दोस्तों मैं अंदर से मैं इनका लॉफ्ट का बच्चा दिखाने वाला हूँ जो काफी चीपेस्ट प्राइस में मिलने वाला है। बच्चा है करीबन 15 दिन का। और इसका साइज का बात करें तो भाई बहुत ही मोटा बच्चा है। तो जल्दी आप ऐसा कबूतर आपको चाहिए तो काफी सारा इनके पास है, मैं इनका नंबर दे दूंगा और भाइयों आप ले सकते हैं यार, बहुत चीपेस्ट प्राइस में है। बहुत सारे बच्चे भी हैं अभी उनके पास, ये रहे और इधर भी हैं और इधर और इसमें भी है। दोस्तों जल्दी से सोचना क्या है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक कर दे ताकि और वीडियो इस तरह के इंटरेस्टिंग वाला मिलते रहे आपको।